इस वीडियो में हम मैकेनिकल इक्विपमेंट क्रिएट करेंगे। लास्ट वीडियो में हम देख चुके हैं कैसे कैसे हमने स्पेस क्रिएट किए और कैसे उनको हमने आर्किटेक्चर के अकॉर्डिंग उनको हमने मैच किया। तो अब हम इसमें मैकेनिकल इक्विपमेंट स्टार्ट करेंगे, अपना HVAC का काम शुरू करेंगे। तो अगर आपके पास कोई भी प्रोजेक्ट है, अपने अलग प्रोजेक्ट पर काम कर रहे हैं, तो आप अपने अकॉर्डिंग उसको काम बना सकते हैं। अभी मैं आपको सिर्फ टूल्स बताऊंगा कि आपको कैसे कैसे इसमें आपको टूल्स को यूज़ करना है और आप उनको कैसे बनाएंगे। तो मैकेनिकल इक्विपमेंट बनाने के लिए हम जाते हैं यहाँ पर, सिंपल है बिल्कुल। आप इस तरीके से कोई भी मैकेनिकल इक्विपमेंट बना सकते हैं, जो तरीका मैं आपको इसमें बताऊंगा। उसके लिए हमें जाना है यहाँ पर सिस्टम टैब में। सिस्टम टैब में जाने के बाद हमारे यहाँ पर एक कमांड होती है जिसका नाम होता है मैकेनिकल इक्विपमेंट। इसके ऊपर हम क्लिक करेंगे। कोई भी मैकेनिकल इक्विपमेंट हो, आप डायरेक्ट यहाँ पर क्लिक करेंगे मैकेनिकल इक्विपमेंट पर और यहाँ से सिलेक्ट करेंगे प्रॉपर्टीज़ प्लेट में, यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ पर हमारे पास मैकेनिकल इक्विपमेंट्स आते हैं कुछ बाय डिफ़ॉल्ट। जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक किया, यहाँ पर देखा एयर हैंडलिंग यूनिट, और हमारे पास अलग तरह की इसमें कई तरह की इसमें यूनिट्स हैं। AHU कई तरह की हैं, बॉयलर्स हैं, पंप है, ठीक है, रेडिएटर है, और हमारे पास यहाँ पर VAV है, और VAV हमारे पास अलग अलग साइज़ के हिसाब से है। तो जो भी चीज़ आपको इसमें क्रिएट करनी है वो हम यहाँ पर क्लिक करके उसको क्रिएट कर सकते हैं। क्रिएट करने से पहले किन बातों का हमें ध्यान में रखना होगा, मैं एस्केप कमांड से यहाँ पर क्लिक करके बाहर आ जाता हूँ। अभी मैंने क्रिएट नहीं किया। क्रिएट करने से पहले किन बातों को ध्यान में रखना होगा, आपको जो भी मैकेनिकल इक्विपमेंट क्रिएट करना है वो आपको किस जगह पर रखना है, उसी जगह पर जाएंगे हम। यानी कि आपको रूफ पे रखना है या नीचे ग्राउंड पे रखना है या सीलिंग के ऊपर रखना है या कहीं भी, जहाँ भी आपको रखना है आपको उसी जगह पर पहले जाना होगा। तो जैसे सपोज करो मुझे VAV क्रिएट करना है और मैं इसको सीलिंग के ऊपर क्रिएट करना चाहता हूँ, तो मैं जाता हूँ यहाँ पर सीलिंग प्लान, यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे, ये हमारा सीलिंग प्लान है और मुझे VAV यहाँ पर एक क्रिएट करना है। तो VAV क्रिएट करने के लिए हमें क्या करना होगा, यहाँ पर क्लिक करेंगे मैकेनिकल इक्विपमेंट और यहाँ पर मेरे पास इसमें लोडेड है, मैंने यहाँ पर क्लिक किया और यहाँ पर मेरे पास अलग अलग साइजेस के हैं। जैसे मैंने ये वाला सिलेक्ट किया, साइज़ 4 250 mm इनलेट, तो मैंने इस पर क्लिक करा दिया। क्लिक कराने के बाद जहाँ पर मुझे लगाना है मैं वहाँ पर इसको लगाऊंगा। लेकिन लगाने से पहले आप यहाँ पर देखें प्रॉपर्टीज़ प्लेट में, यहाँ पर इसमें कुछ चीज़ें लिखी हुई हैं। जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं लेवल 1 पर हम इसको बना रहे हैं। अगर आप मल्टी स्टोरी पर काम कर रहे हैं तो यहाँ पर इतने ही लेवल दिखाएगा जितने आपने इसमें बनाए होंगे। और उसके बाद यहाँ पर ऑफसेट देखेंगे, यानी कि अभी आप सीलिंग के ऊपर बना रहे हैं, अगर 0 रहेगा तो ये ग्राउंड के ऊपर बनेगा, और अगर आप सीलिंग के ऊपर बनाते हैं तो आपको यहाँ पर इसमें हाइट देनी पड़ेगी सीलिंग की। तो अभी मुझे पता नहीं है मेरी सीलिंग कितनी हाइट पर है, तो मुझे वो चेक करना ज़रूरी है, क्योंकि अगर मैंने 0 लेवल पर क्लिक, यहाँ पर 0 ऑफसेट पर बना दिया तो ये नीचे ग्राउंड पर बन जाएगा। तो मैं एस्केप से फिर बाहर आता हूँ और मुझे देखनी है यहाँ पर सीलिंग की हाइट। सीलिंग की हाइट देखने के हमारे पास 2 तरीके हैं। पहला तरीका क्या है, अगर हम जाते हैं एनोटेट टैब के अंदर और मैंने यहाँ पर क्लिक किया स्पॉट एलिवेशन और मैं यहाँ पर कर्सर लेके आता हूँ सीलिंग के ऊपर। तो जहाँ पर भी मैं कर्सर लेके आता हूँ सीलिंग के ऊपर, अगर सीलिंग की हाइट अलग अलग रूम में अलग अलग हाइट होगी तो ये अलग अलग दिखाएगा, लेकिन मेरे यहाँ पर सब सीलिंग की हाइट सेम है और वो है 3000। और मुझे लगाना है अपना VAV 3000 के ऊपर, तो हम वहाँ पर सिलेक्ट करेंगे लेवल 1 सिलेक्ट करेंगे, क्योंकि हमारी सीलिंग लेवल 1 वाली सीलिंग है। और ऑफसेट में हम 3000 से ऊपर की हाइट देंगे, यानी कि आप इसको 3000 से ऊपर लगाना चाहते हैं तो आप 3000 से ऊपर देंगे, यानी कि 3200 3500 जो भी आप देना चाहते हैं। तो मैं एक तरीका तो यह है, दूसरा तरीका भी बताऊंगा। पहले हम यहाँ पर क्रिएट कर लेते हैं मैकेनिकल इक्विपमेंट। अब मैं जाता हूँ यहाँ पर सिस्टम टैब में, मैकेनिकल इक्विपमेंट पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हम यहाँ पर ऑफसेट वैल्यू में डाल देंगे। तो मैंने यहाँ पर ऑफसेट वैल्यू डाल दी 3500 mm, क्योंकि मेरी जो यूनिट चल रही है वो mm में चल रही है। तो मैं जहाँ पर भी आपको ये VAV रखनी है, यहाँ पर ये VAV शो कर रहा है मेरे कर्सर के साथ में, और जहाँ पर भी आप रखना चाहते हैं आसानी से इसको रख सकते हैं। लेकिन अगर आप इसको ओरिएंटेशन देना चाहते हैं, यानी कि अगर आप इसका मुंह घुमा के इधर के उधर रखना चाहते हैं, तो क्लिक करने से पहले स्पेस बटन प्रेस करेंगे। हम स्पेस बटन प्रेस करेंगे तो ये इसका ओरिएंटेशन होगा, और जिस साइड में भी आपका इसको रखना है क्लिक करके रख सकते हैं। नहीं तो अगर आपने ये चीज़ नहीं की तो बाद में भी आप इसको रोटेशन दे सकते हैं। तो जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक करा दिया और यहाँ पर ये VAV क्रिएट हो गया। कहीं और भी बनाना है क्लिक करेंगे, वहाँ पर भी बन जाएगा। तो मैं इसके
प्रेस करता हूँ, कमांड से बाहर आ जाएंगे। अब मुझे देखना ये है जो मैंने VAV लगाया है ये सही जगह पर भी लगा है या नहीं। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, हम इसमें एक सेक्शन क्रिएट करेंगे। सेक्शन क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर क्लिक करेंगे, क्विक एक्सेस मेन्यू बार में यहाँ पर ऑप्शन होता है सेक्शन। अगर ये ऑप्शन नहीं आ रहा तो आप यहाँ पर क्लिक करेंगे और यहाँ से सेक्शन को ऑन करा लेंगे, या फिर आप जाएंगे यहाँ पर व्यू टैब के अंदर और यहाँ पर क्लिक करेंगे सेक्शन। और जहाँ पर आपने ये बनाया है जहाँ से मुझे सेक्शन काटना है, मैंने सपोज करो ऐसे क्लिक करा दिया और क्लिक करा के मैंने ऐसे पूरा सेक्शन कट कर लिया। अगर सेक्शन आपका रॉन्ग साइड में हो जाए, अभी मेरा सेक्शन इसी साइड में है जिस साइड में मुझे देखना है, अगर मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ फ्लिप सेक्शन तो मेरा सेक्शन नीचे की तरफ आ जाएगा। अगर आप बाई मिस्टेक नीचे की तरफ बना देते हैं तो आप सेक्शन को सिलेक्ट करके और यहाँ पर क्लिक करा के इसको फ्लिप करा सकते हैं। और इसको जो स्कोप बॉक्स है यानी कि इसकी जो रेंज है देखने की, जहाँ तक आप देखना चाहते हैं, अगर आपका सेक्शन यहाँ तक रहेगा तो आपको सेक्शन में VAV नज़र नहीं आएगा। तो इस चीज़ का भी ध्यान रखना है कि ये इसके अंदर हो स्कोप बॉक्स के। अब हम सेक्शन कैसे ओपन करेंगे। सेक्शन ओपन करने के भी दो तरीके हैं, या तो आप ये जो इसका हेड है इसके ऊपर डबल क्लिक करें या इसके ऊपर राइट क्लिक करें और यहाँ पर गो टू व्यू, या फिर हम यहाँ पर देखेंगे प्रोजेक्ट ब्राउज़र में यहाँ पर क्वेश्चन मार्क बने हुए रहे हैं 3 और मैंने यहाँ पर क्लिक किया, यहाँ पर आ रहा है सेक्शन 1। इसके ऊपर डबल क्लिक करेंगे और ये हम सेक्शन ओपन कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर देख सकते हैं ये हमारा सेक्शन ओपन हो गया और यहाँ पर लेवल्स शो कर रहा है और यहाँ पर हम देख सकते हैं ये हमारी सीलिंग है और सीलिंग के ऊपर यहाँ पर हमने VAV लगाया है। और इसकी जो हाइट वगैरह देखनी है, आप हाइट दो तरीके से देख सकते हैं। अगर एनोटेट टैब में जाएंगे और यहाँ पर आप क्लिक करेंगे स्पॉट एलिवेशन, और आप एलिवेशन अगर सीलिंग का देखते हैं, ये सीलिंग का टॉप है और ये बॉटम है। अगर आप बॉटम देखते हैं 3000 mm है। अगर आप कोई एडवांस कोर्स सीखना चाहते हैं तो आप udemy.com से मेरे पेड कोर्सेज भी परचेज कर सकते हैं। अभी मेरे 4 पेड कोर्सेज हैं, जिसमें एक है वीरे 3.6 जो है 3200 रुपीज़ का, सेकंड है रेविट स्ट्रक्चर 4160 रुपीज़, तीसरा है रेविट MEP का 6400 रुपीज़, और लास्ट है रेविट आर्किटेक्चर 3200 रुपीज़। तो अगर आप इनमें से कोई सा भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, इनके लिंक नीचे दिए हुए हैं, आप उन पर क्लिक करके परचेज कर सकते हैं। और अगर आप इस वीडियो के नीचे दिए हुए लिंक पर क्लिक करेंगे तो आपको ये वाला अमाउंट पे नहीं करना पड़ेगा, फिर इसमें आपको लेस हो जाएगा, इसमें आपको 50% डिस्काउंट मिलेगा। जो 3200 का था वो 1600 में मिलेगा। सभी आपको इसी तरीके से 50% डिस्काउंट पे मिलेंगे। और साथ में आपको मिलेगा इसमें लाइव क्लास मिलेगी इसमें आपको, जिसमें आपको कोई भी क्वेश्चन होंगे आप मेरे से कांटेक्ट में आके मेरे से 2 सेशन फ्री में लेके आप उनको सोल्व करा सकते हैं। और 1 सेशन इसमें 1 घंटे का होगा, यानी कि 1 सेशन 1 घंटे का होगा। आप 2 सेशन लेके इसमें आपके जो क्वेश्चन होंगे आप उनको पूरा कर सकते हैं। तो अगर आप कोई सा भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, लिंक दिया हुआ है नीचे डिस्क्रिप्शन में, क्लिक करें, 50% डिस्काउंट मिलेगा और 2 घंटे की लाइव क्लास। और मैं यहाँ पर इसको ऐसे रख भी सकता हूँ। और ये VAV है हमारा, VAV का बॉटम कितना है, यहाँ पर हम VAV का बॉटम देख सकते हैं कितना है, और ये VAV का टॉप है, इसको भी आप अपने हिसाब से रख के देख सकते हैं यहाँ पर। या फिर आप डायमेंशन भी यहाँ पर दिखा सकते हैं। अगर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे अलाइंड, एनोटेट टैब के अंदर ही होता है अलाइंड, और यहाँ पर ये हमारा फ्लोर है, फ्लोर, इसके बाद सीलिंग, इसके बाद हमारा VAV का टॉप जो भी आपको रखना है, और यहाँ पर ये ऊपर का स्लैब है यानी कि रूफ या दूसरा फ्लोर बोल सकते हैं आप। और यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारी इसकी हाइट दिखा रहा है यहाँ पर। तो अगर आप इसको चेंज करना चाहते हैं, कभी भी इसको सिलेक्ट करें, जो हमने VAV लगाया है इसको सिलेक्ट करें। सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर इसको कभी भी आप कम ज़्यादा वैल्यू देके इसको चेंज करा सकते हैं। अभी मैंने 3700 दिया तो ये 3700 हो गया। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है, आपको जैसे भी करना है। तो मैं इसको 3400 यहाँ पर कर देता हूँ। ये हमारा इसी तरीके से बन गया। वापस आपको जाना है सीलिंग प्लान में, यहाँ पर डबल क्लिक करेंगे और आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने VAV बना लिया और ये बिल्कुल हमने सही जगह पर बनाया है। अब आपके माइंड में कुछ क्वेश्चन आ रहे होंगे कि ये तो आपने यहाँ से डायरेक्ट लगा दिया। हो सकता है आपके सिस्टम में जब आप यहाँ पर क्लिक करेंगे सिस्टम टैब के अंदर मैकेनिकल इक्विपमेंट पर,
और हो सकता है कि आपको यहाँ पर VAV शो ना करे, या आप VAV नहीं लगाना चाहते हैं, यहाँ पर कोई और मैकेनिकल इक्विपमेंट लगाना चाहते हैं। सपोज करो आपको यहाँ पर FCU यानी कि फैन कोयल यूनिट या कोई और दूसरी, या VAV में ही आप अलग डिज़ाइन का कोई और चीज़ यहाँ पर क्रिएट करना चाहते हैं, तो वो कहाँ से लाएंगे? उसके लिए हमें क्या करना होगा, हम यहाँ पर क्लिक करेंगे। आप यहाँ से सिलेक्ट ना करके यहाँ पर क्लिक करेंगे लोड फैमिली पर क्लिक करेंगे और हम उस फोल्डर में जाएंगे जहाँ पर हमारे पास लाइब्रेरी होती है। और लाइब्रेरी जो होती है इसकी बाय डिफ़ॉल्ट, मैंने फर्स्ट वीडियो में भी बताया है इसकी लाइब्रेरी कहाँ पर होती है। मैं दोबारा फिर बता देता हूँ किस जगह पर आपको जाना है। आपको जाना है सी ड्राइव के अंदर, उसके बाद प्रोग्राम डाटा ऑटोडेस्क, उस फोल्डर में जाएंगे जहाँ पर आपकी लाइब्रेरी रखी है, यानी कि RBT 2018, 19 या कोई भी। उसके बाद लाइब्रेरीज फोल्डर में जाएंगे और US मैट्रिक में जाएंगे। ये हमारा US मैट्रिक फोल्डर है। उसके बाद हमारे पास यहाँ पर ये सारी अलग अलग फोल्डर्स हैं और सब के अंदर अलग अलग लाइब्रेरीज हैं। तो जैसे मुझे फैन कोयल यूनिट वगैरह या कोई भी मैकेनिकल इक्विपमेंट इसमें डालना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, उसके लिए हम यहाँ पर देखेंगे मैकेनिकल फोल्डर्स में हम जाएंगे MEP, क्योंकि हम मैकेनिकल का काम कर रहे हैं। और अगर आर्किटेक्चर का करते हैं तो आर्किटेक्चर फोल्डर में जाएंगे। तो मैं जाता हूँ यहाँ पर MEP फोल्डर के अंदर, और यहाँ पर हमारे पास फिर इसके अंदर भी फोल्डर्स हैं, जैसे एयर साइड कंपोनेंट है, कनेक्टर्स है और भी चीज़ है। तो मैं जाता हूँ एयर साइड कंपोनेंट, फिर इसके अंदर भी हमारे पास और चीज़ें आ गई। तो जैसे मैंने यहाँ पर क्लिक किया टर्मिनल यूनिट्स, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारे पास टर्मिनल यूनिट्स के अंदर बहुत सारी चीज़ें हैं। आप इनमें से कोई सा भी यूज़ कर सकते हैं। किसी दूसरे फोल्डर में जाएंगे एयर कंडीशनर्स, यहाँ पर देख सकते हैं आप एयर कंडीशन है यहाँ पर हमारे पास। तो मैंने यहाँ पर टर्मिनल यूनिट्स में, जैसे सपोज करो मुझे कोई फैन कोयल यूनिट यहाँ से लेके आना है, तो मैं यहाँ पर फैन कोयल यूनिट देखता हूँ। यहाँ से इसको मैं बड़ा कर सकता हूँ इसे। तो यहाँ पर हम देख सकते हैं फैन कोयल यूनिट, सीलिंग डक्टेड, एक्सपोज्ड, और भी हमारे पास बहुत सारी चीज़ें हैं इसमें। आपको जौन सा भी इसमें लगाना है अपने अकॉर्डिंग, उसी हिसाब से आप यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। ये हमारा है इसमें, मैं सपोज करो ये वाला मुझे लोड करना है, मैंने इसको सिलेक्ट किया। सिलेक्ट करने के बाद मैं यहाँ पर क्लिक करता हूँ ओपन। ये ओपन हो गया। यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ में दिखाएगा, अब यहाँ पर दिखा रहा है M फैन कोयल यूनिट, और फैन कोयल यूनिट भी हमारे पास इसमें अलग अलग तरीके आएंगे। जैसे आप देख सकते हैं फैन कोयल यूनिट हमारे पास है 282 LPS। ये आप अपने अकॉर्डिंग से जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है आप यहाँ से सिलेक्ट करके लगा सकते हैं। तो लगाने का सेम वही तरीका है। आपको कहाँ पर लगाना है, लेवल 1 पर लगाना है। ऑफसेट वैल्यू क्या रखनी है, अब मुझे मालूम हो ही गया कितनी रखनी है, मुझे 3400 सपोज करो रखनी है। और कहाँ पर लगाना है ये चीज़, सपोज करो मुझे यहाँ पर लगाना है। मैंने स्पेस बटन प्रेस करेंगे अगर ओरिएंटेशन देना है, ऐसे बाद में भी रोटेट कर सकते हैं अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। मैंने यहाँ पर क्लिक करा दिया और ये यहाँ पर फैन कोयल यूनिट क्रिएट हो गया, ये फैन कोयल यूनिट बन गया। तो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है आपको कैसे कैसे इक्विपमेंट्स लगाने हैं। आप कोई भी मैकेनिकल इक्विपमेंट लगा सकते हैं। अगर आपके पास ये इक्विपमेंट नहीं है तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें, मैं आपको इनका लिंक प्रोवाइड कर दूंगा। आप डायरेक्ट इनको डाउनलोड करके आप इनको प्रोजेक्ट में यहाँ पर लोड करके यूज़ कर सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्योंकि ये लाइब्रेरीज़ वगैरह हर किसी के सिस्टम में इंस्टॉल नहीं हो पाती इंटरनेट की वजह से, या किसी को प्रॉपर इंस्टॉल करना नहीं आता। तो आप मुझे कमेंट में लिखें, मैं ये सारी चीज़ आपको इसमें प्रोवाइड करा दूंगा। तो अगर आपको कोई भी इक्विपमेंट बनाना है, सेम इसी तरीके से इक्विपमेंट बनाने का यही तरीका होता है, और जितने भी आपको इसमें इक्विपमेंट बनाने हैं बना सकते हैं। अब सपोज करो आपको सेम ये वाला इक्विपमेंट बनाना है, तो आप इसको सिलेक्ट करके यहाँ से कॉपी कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पर क्लिक करेंगे क्रिएट सिमिलर। आपको यानी कि सपोज सेम यही वाला आइटम बनाना है, सेम यही चीज़ बनानी है, सिलेक्ट किया, यहाँ पर क्लिक करेंगे क्रिएट सिमिलर। क्रिएट सिमिलर करने के बाद यहाँ पर ये सेम चीज़ आ जाएगी। कंफर्म करने के लिए आप यहाँ पर देख सकते हैं एक बार लेवल 1 पर बना रहे हैं, ऑफसेट 3400 है, और जहाँ पर भी आपको ये चीज़ लगानी है वहीं पर हम ये चीज़ लगा सकते हैं। सपोज करो मुझे यहाँ पर लगाना है, मैंने यहाँ पर कर्सर लाया और क्लिक किया, और ये हमारा यहाँ पर मैकेनिकल इक्विपमेंट बन गया। कोई भी इक्विपमेंट हो, किसी भी जगह पर हो, आप उसमें लगा सकते हैं। और ये यहाँ पर रिमाइंडर आता है सेव करने के लिए प्रोजेक्ट, ये कुछ टाइम बाद आपको इसमें शो करता है। तो अगर सेव करना है तो यहाँ पर क्लिक करा दें सेव प्रोजेक्ट, हमारा प्रोजेक्ट सेव हो जाएगा। ये रिमाइंडर होता है सेव के लिए। तो इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको कोई भी क्वेश्चन है आप कमेंट में लिख सकते हैं। चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें अगर अच्छा लगा, वीडियो को शेयर भी करें। जितना ज़्यादा आप शेयर करेंगे
सपोर्ट करेंगे उतनी जल्दी जल्दी मैं इसमें वीडियो अपलोड करूँगा और ये पूरी कंटिन्यू आगे तक लेके जाऊँगा Revit HVAC। और जितने भी बिगिनर्स हैं वो इसको देख के आसानी से सीख जाएंगे। और नेक्स्ट वीडियो में हम इसमें आगे बनाएंगे, जो चीज़ हमें इसमें बनानी है वो नेक्स्ट वीडियो में हम करेंगे। तब तक के लिए थैंक यू।